स्वागत है आपका मेरे चैनल अनबॉक्सिंग हब पे। आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं इंटेक्स की तरफ से आइरिस स्मार्ट वॉच, जो कि बेसिकली एक स्मार्ट वॉच कम स्मार्टफोन ज़्यादा है। तो चलिए इसके कुछ फीचर्स पढ़ लेते हैं पहले। जैसे कि आप देख सकते हैं इसके अंदर 1.56 इंच की एक 240x240 रेजोल्यूशन की स्क्रीन है। इसकी इंटरनल मेमोरी है 4 GB और इसकी इंटरनल रैम है 512 MB। इसके अंदर एक 5 मेगापिक्सल का कैमरा इनबिल्ट है। इसके अंदर आप 32 GB तक का मेमोरी कार्ड डाल सकते हैं और ये बेसिकली करंटली रन करता है 4.4 एंड्रॉयड किटकैट पे। इसके अंदर इनबिल्ट GPS है और ये सिम कार्ड सपोर्टेबल है और बेसिकली इसमें सिर्फ 3G सिम और 2G सिम चल सकते हैं। इसकी बैटरी कैपेसिटी 600 mAh की है और इसकी MRP दी गई है 12,990 की, बट आपको किसी भी साइट पे जैसे स्नैपडील, अमेजोन या फ्लिपकार्ट पे इजीली अवेलेबल है 6,000 रुपीज़ की। और ये इंटेक्स ने पीछे IMEI कोड दे रखा है इसका। और इनसाइड द बॉक्स कंटेंट है इसके एक स्मार्ट वॉच, एक स्टीरियो हेडसेट, एक टू USB केबल्स एंड अ चार्जिंग डॉक। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये हमारी स्मार्ट वॉच और ये स्टीरियो हेडसेट है। चलिए पहले इसके बाकी के बॉक्स कंटेंट्स को देख लेते हैं। ये इसकी एक माइक्रो USB केबल, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये एक और माइक्रो USB केबल है। ये इसका एक और पीछे बैक पैनल दिया गया है आइरिस का रिप्लेसेबल बैक पैनल। अगर एक बैक पैनल टूट जाए तो दूसरा आप लगा सकते हैं। ये साथ में इसकी यूजर मैनुअल है इंटेक्स आइरिस स्मार्ट वॉच की। ये ब्लूटूथ, ये वारंटी कार्ड है पहले तो इंटेक्स आइरिस का, और ये 1 ईयर वारंटी कवर करती है ऑल ओवर इंडिया। ये साथ में स्क्रू ड्राइवर है पीछे, इसके लिए आपको इससे मेमोरी कार्ड इंस्टॉल करना हो या फिर बैटरी चेंज करनी हो, इसलिए स्क्रू ड्राइवर दिया गया है साथ में। ये ब्लूटूथ हेडसेट का यूजर मैनुअल है। चलिए आप बाकी चीज देखते हैं। ये साथ में इसका चार्जिंग डॉक है जिसके थ्रू चार्जिंग करेंगे हम। ये पीछे वॉच के अटैच हो जाता है और इसके यहाँ पे माइक्रो USB केबल लगती है, जैसा कि आप देख सकते हैं। बाकी और देखा जाए तो इसके अंदर साथ में ईयरबड्स एक्स्ट्रा दिए गए हैं ब्लूटूथ हेडसेट के लिए एंड एज सच और तो कुछ साथ में इसके साथ में ये स्क्रूज दिए गए हैं पीछे, चेंजेबल स्क्रूज, और साथ में सिम इंजेक्टर टूल है एंड नथिंग एल्स इज देयर। चलिए स्मार्ट वॉच को देखते हैं हमारी पहले। ये है हमारी इंटेक्स स्मार्ट वॉच। जैसे कि आप देख सकते हैं साथ में इसको सपोर्टर दिया गया है ताकि कोई दिक्कत ना है इसको। ये ऑरेंज कलर स्ट्रैप के साथ में और ब्लैक कलर स्ट्रैप दोनों में अवेलेबल है, जैसा कि आप देख सकते हैं। यहाँ पे इसके साथ में दिया गया है, जो आप ये चीज़ देख रहे हैं बल्जिंग आउट, ये GPS है। बाकी चलिए स्मार्ट वॉच बाकी और कंटेंट्स देखते हैं इसके। ये साथ में इसके ब्लूटूथ ईयरफोन्स दिए गए हैं।
जैसे कि आप देख सकते हैं ये भी बिल्कुल सेम टू सेम वॉच के स्ट्रैप के साथ मैच होते हैं और देख सकते हैं ये इसमें इंटेक्स का लोगो भी प्रिंटेड है। बाकी चलिए अभी स्मार्ट वॉच को ऑन करके देखते हैं हम। जैसा कि आप देख सकते हैं इसके अंदर 5 मेगापिक्सल कैमरा है, ये इसका बैक बटन है, ये इसका ऑन बटन है। पीछे जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आईरिस का लोगो दिया गया है, ये चार्जिंग डॉक के लिए प्लेस दी गई है सिचुएटेड पहले से ही। ये हमारे 4 स्क्रूज है 1 2 3 4। यहाँ से आप जब इस बैक पैनल को ओपन करेंगे तो अंदर आपको बैटरी मिलेगी, उसके नीचे आपको मेमोरी कार्ड स्लॉट मिलेगा और इसके स्ट्रैप हाईली क्वालिफाइड फैब्रिक का बने हुए हैं और देख के लगता नहीं कहीं से भी इसमें टूटने डर मिलेगा। और ये वॉच का वेट है 101 ग्राम्स। एंड चलिए इसको स्टार्ट करके देखते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं इस पर लिखा है पावर्ड बाय एंड्रॉयड। और इंटेक्स का लोगो शो हो रहा है। ओवरऑल देखा जाए तो ये वॉच एकदम बढ़िया है। ये इसकी मेन फ्रेम स्क्रीन है क्लॉक के साथ, मेन फेसिंग क्लॉक। बाकी इस प्राइस में आपको इससे बढ़िया वॉच नहीं मिल सकती है। इस वॉच का डिटेल रिव्यू मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में दूंगा, तो स्टे ट्यून फॉर द नेक्स्ट वीडियो एंड प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। थैंक यू गाइस।